अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब मेरे दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो को मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह हमारे पास राजनपुरी बकरियाँ खड़ी हैं, ब्लैक खड़ी हैं, बीतल खड़ी हैं और शेरे कलर में भी खड़ी हुई हैं। माशाल्लाह सारी फोर सेल बिल्कुल मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान। माशाल्लाह सारी फोर सेल हैं बिल्कुल। ये देखें इनकी लंबाई, हाइट, वेल चेक करें। माशाल्लाह बिल्कुल ओके, सारी खूबसूरत है माशाल्लाह, बिल्कुल अच्छे प्रिंट में माशाल्लाह। ये देखें चीज़ें बिल्कुल नायाब हेरे हैं माशाल्लाह सारे। ये देखें अलावा निकते हैं पड़ते सारे और ये चीज़ें देखें माशाल्लाह बिल्कुल नायाब हीरे हैं माशाल्लाह सारे। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान। माशाल्लाह बीतल भी हैं, राजनपुरी भी है, ब्लैक भी। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। ये देखें लंबाई, हाइट, वेल सबके बिल्कुल ओके है माशाल्लाह। ये बीतल देखें माशाल्लाह। और ये देखें इसके दो बच्चे हैं, बच्चे उधर घूम रहे हैं वो सामने निकल गए सारे। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत है बिल्कुल सारी। ये बीतल देखें माशाल्लाह सारी भी चरने के लिए आई हुई हैं।